पहाड़ क्या हो रहा है? पहाड़ जल रहा है? हाँ। कहाँ? बर्फ में कहाँ जलेगा? मम्मा अच्छा पहाड़ जला हुआ है। हाँ भाई आग लग गई थी ना, काला हो रखा है जल के। हाँ सही कह रहा है तू, मेरी बात में समझ में आया। भैया भैया तो ऐसे ही फिरेगा ये। ठीक है आप उसकी रीस मत करो, ठीक है? आप स्लिप हो जाओगे, सारे में पानी पानी हो रहा है। देखो बर्फ एकदम से स्लिप हो जाओगे, है ना? ठोस हो गई है बर्फ। मान नहीं रहे हो? नहीं।